नमस्कार दोस्तों, अभी का मौसम दिख रहा है, इसमें सबसे ज़्यादा बच्चों को सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या हो गई है। इन्हीं सर्दी, खांसी या जुकाम की समस्या से अपने बच्चों को बचाने के लिए आप बड़े-बड़े हॉस्पिटल में जाते हैं, लेकिन आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस दवा को लेकर के बहुत ही आसानी से उपयोग कर सकते हैं। जिसका फ़ायदा की बात करें तो कफ हो गया हो, सर्दी हो गई हो, जुकाम हो गया हो, कफ नहीं निकल रहा हो, तो इस समस्या में स्कोस्कोपिन पेडियाट्रिक सिरप का उपयोग बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, जो कि बायोकेमिकल कंपनी के द्वारा बनाया गया है। इसका एमआरपी है 1 से 1 रुपया।